हेलो गाइज, मैं हूं गौतम कुमार और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेक राउंडर गौतम। आज की इस वीडियो में मैं अपने कंप्यूटर का अनबॉक्सिंग करने वाला हूं। गाइज, अनबॉक्सिंग तो मैंने पहले ही कर लिया है, लेकिन आपके लिए फिर से वीडियो शूट कर रहे हैं। इसीलिए देखिए, इस प्राइस रेंज में 12,000 में यूपीएस के साथ कैसा आपको कंप्यूटर मिलेगा। अगर आप भी बाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यूपीएस जिब्रोनिक्स का JEU775 मॉडल है और इसका देख सकते हैं पूरा स्पेसिफिकेशन, ऑटो रिस्टार्ट भी है। और अब देखते हैं इस बड़े वाले बॉक्स में क्या। तो गाइस, इस बड़े वाले बॉक्स को हम खोलने वाले हैं। गाइस, दिक्कत हो रही है थोड़ा, क्योंकि हम खुद वीडियो बना रहे हैं और खुद अनबॉक्स कर रहे हैं। स्टैंड भी नहीं है। गाइस, सपोर्ट कीजिए और इसको निकाल कर तब आपको दिखाते हैं। यह है जेपस्टर का मॉनिटर, एलईडी मॉनिटर है। 46.9 cm 19 इंच का डिस्प्ले है, अच्छा है। चलिए सीपीयू को दिखाते हैं। और गाइज, ये है मेरा मेन पार्ट सीपीयू, जो कि लैब केयर का हमको पड़ा है। गाइज, इसको मैंने ऑनलाइन से नहीं किना है, इसको ऑफलाइन मार्केट से खरीदा है मैंने। तो आपको भी अच्छा लगे तो ले सकते हैं, क्योंकि बहुत ही कम प्राइस रेंज में है। और इसका स्पेसिफिकेशन अब दिखाने के लिए आपको कंप्यूटर पर ले चलते हैं और आपको इस कहानी का हीरो को दिखाते हैं, जो कि है कंप्यूटर। ये देखिए गाइज, मेरा कंप्यूटर का फुल सेटअप। यह है जेपस्टर का मॉनिटर, जो कि इस बॉक्स में था। इसको मैंने पूरा सेटअप कर दिया है। और ये है लैब केयर का सीपीयू। और ये है मेरा जिब्रोनिक्स का यूपीएस। और मैंने स्पीकर अलग से लगाया है, इस प्राइस रेंज में नहीं आया है, 12,000 में वो नहीं है। और ये है मेरा एचपी का वायरलेस कीबोर्ड। और ये पास में माउस, ये भी अच्छा ही है, ये एचपी का है तो अच्छा ही होगा। और ये ब्रांड भी है। आपको अब कंप्यूटर में इसका पूरा स्पेसिफिकेशन दिखाते हैं। तो वीडियो अच्छा नहीं आ रहा है तो हम इसका स्क्रीन रिकॉर्डर भेज देंगे। कंप्यूटर का स्क्रीन रिकॉर्डर करके पूरा इसका सिस्टम में क्या क्या है। अबाउट फ़ोन में चले जाते हैं। और गाइस, यहाँ पर 8 GB रैम इसमें है, 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है। विंडो 10 प्रो इसमें डला हुआ है और कोर i3 प्रोसेसर है। देखिए गाइज, प्रोसेसर है कोर i3, बेस स्पीड है 3.40 GHz। और इसका मेमोरी आपको दिखा दें तो इसमें 8 GB का रैम लगा हुआ है। और SSD में हमने 240 GB डलवाया हुआ है। आप इसको अपग्रेड भी कर सकते हैं। अगर आपको ये कंप्यूटर अच्छा लगा तो आप इसको बाय भी कर सकते हैं। और इसमें सभी काम, सिंपल काम हो जाता है, लैग भी नहीं करता है अभी। तो गाइज, वीडियो को यहीं एंड करते हैं। इस प्राइस रेंज में तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि 12,000 में यूपीएस के साथ इस समय कंप्यूटर मिलना मुश्किल है। वीडियो को लाइक कीजिए गाइज और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं इसी तरह का वीडियो डालता रहता हूँ।